बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलक किचन में खुश आमदीद। तमाम बुज़ुर्गों को, बहन भाइयों को और दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। मुझे आप लोगों का रिस्पांस बहुत अच्छा मिल रहा है और उम्मीद करती हूँ आने वाले वक्त में भी आप इसी तरह मेरा साथ देते रहेंगे। आज हम अपने किचन में जिस रेसिपी को बनाने जा रही हूँ वो है चिकन बिरयानी, जो कि हर किसी की पसंदीदा भी है और हर कोई इसको शौक़ से खा भी लेता है। तो हम अपनी बिरयानी की तरफ चलते हैं। जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ, तो रेसिपी को फॉलो कीजिएगा, आसानी से बन जाएगी। मैंने ऑलरेडी चीज़ें काट के रखी हुई हैं, मैं आपको गाइड कर देती हूँ कितनी कितनी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। सबसे पहले हमें ऑनियन हमने काटे हैं, जो कि तकरीबन 5 से 6 अदद मीडियम साइज़ के हैं। इन्हें मैंने चॉप कर लिया है स्लाइस में। टमाटर मैंने 5 अदद लिए थे मीडियम साइज़ के, इन्हें भी मैंने जो है काट लिया हुआ है। लहसुन अदरक का और हरी मिर्च का ये पेस्ट है, तकरीबन 4 टेबलस्पून, ठीक है। और 1.5 किलो चिकन है, 1.5 kg। और आधा किलो हमारे पास दही है, लेमन, और हमारे पास मिंट और धनिया पड़ा हुआ है। और 4 ग्लास चावल है ये। 4 ग्लास चावल ऑलमोस्ट 1.25 किलो बनता है, तो 1.25 किलो के करीब चावल है। तो आइए हम चिकन में मसाला लगाते हैं। ये मैंने बिरयानी मसाला घर में बनाया हुआ है। इसमें नमक, काली मिर्च, लाल मिर्च, जायफल, जावित्री, इलायची, गरम मसाला, बहुत सी चीज़ें इसमें मैं आने वाले वक्त में आपको बता दूंगी। अगर आप बाज़ार का यूज़ करना चाहें तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा साथ में सूखा धनिया 1 टीस्पून डाला था और थोड़ा सॉल्ट डाला है, और दही डाल के इस मसाले से अच्छे से मिक्स करूँगी। और फिर इसे 2 घंटे के लिए या 1.5 घंटे के लिए आप रख सकते हैं। इंशाल्लाह मैं बहुत ही जल्द आपको बिरयानी मसाला बनाने की तरकीब भी बता दूंगी, जो कि आप घर में आराम से बना सकते हैं। अगर आप बाज़ार का यूज़ करते हैं तब भी कोई इशू नहीं है, लेकिन बाज़ार से बेहतर घर का होता है। तो इसे मैंने मिक्स करके रख दिया है। तकरीबन इसको आप 1 घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटे, जितना मैक्सिमम रखें उतना ही अच्छा है, आप रख सकते हैं। और दूसरी तरफ मैंने पैन को गर्म किया है और बिरयानी मसाला बनाने की तरफ चलते हैं। तकरीबन तब तक हम चिकन को इसी तरह घी में और दही में डिप रखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पैन में ऑयल डाला है और प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन भी कर रही हूँ। और साथ ही मैंने एक देचकी में राइस को बॉईल करने के लिए भी पानी रख दिया है। अच्छा, राइस को बॉईल करते हुए आप थोड़ा सा पानी में पुदीना डाल दें, थोड़ा लेमन डालें, एक दालचीनी का टुकड़ा डालें और नमक डाल लें, जो हमने राइस बिरयानी के लिए बॉईल करने उनके लिए। और फिर इस पर ढक्कन लगा के थोड़ी देर रख दें। जब तक पानी बॉयल होगा हम इसमें राइस डालेंगे, और राइस डाल के इसे बॉयल करके इसका पानी स्टेन करके फिर राइस को बिरयानी के लिए यूज़ करेंगे। दूसरी तरफ हमने मसाला जो है वो बनाने के लिए प्याज ऑलरेडी पैन में डाले हुए हैं, और आप देख सकते हैं तकरीबन इनका कलर जो थोड़ा सा येलिश ब्राउन हुआ है, येलिश गोल्ड हुआ है। मैंने इसमें जो है वो भी जो लहसुन अदरक का पेस्ट था वो भी साथ डाल दिया है। और इसको हमने बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना प्याज को, इवन बहुत ज़्यादा गोल्ड कलर भी नहीं करना, इसको बस शैलो फ्राई करना है। और फिर हमने इसमें जो है वो और टमाटर वगैरह से पहले हमने चिकन डाल के इसको फ्राई करना है। तो मैंने इसमें सिर्फ अभी अनियन डाले और लहसुन अदरक का पेस्ट और हरी मिर्च डाली है, और चिकन जो मैंने मसाला लगा के रखा हुआ था मैंने वो इसमें अब डाल दिया है, ताकि इसके पानी में ही ये चिकन गल जाएगा, क्योंकि दही ने पानी छोड़ा हुआ है और चिकन का अपना पानी भी है। तो इसी पानी में चिकन गल जाएगी, क्योंकि चिकन जल्दी गल जाती है। मैक्सिमम 20 मिनट्स इज़ इनफ फॉर चिकन। और जो बाकी का दही था मेरे पास वो भी मैंने इसमें और डाला है, क्योंकि ये थोड़ी सी खटास, थोड़ा सा खट्टा हो बिरयानी में तो अच्छा लगता है। और साथ ही मैंने उसमें टमाटर भी डाल दिए। अब टमाटर, दही और सब मसाले का जो पानी है इसी में हमारा चिकन पक भी जाएगा, गल भी जाएगा, और हमारा मसाला भी रेडी हो जाएगा, जो कि हम बिरयानी में यूज़ करेंगे, मतलब राइस में अपने बिरयानी बनाने के लिए यूज़ करेंगे। साथ साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि जब भी किचन में काम करें अपने हाथों की सफाई का ख़ास ख्याल करें, और अपने आप का भी ख़ास ख्याल करें, ताकि खाना जो है वो साफ़ सुथरा और हाइजेनिक बने।
राइस मेरे जो है तकरीबन बॉयल हो रहे हैं। आप देख सकते हैं पानी मेरा बॉयल हो रहा है राइस का। और अब मैं इसमें राइस डाल दूँगी। ऑलमोस्ट डन हो गया है राइस का पानी। अच्छा, राइस में हम थोड़ा-सा सिरका भी डाल देते हैं जब हम बॉयल कर रहे होते हैं। जब आप सिरका 1 चम्मच डालेंगे, तो आपके जो राइस हैं, वो बिल्कुल वाइट कलर के निकलेंगे और खिले-खिले बनेंगे। लाइक चिपकेंगे नहीं और वो राइस जो है एक-एक दाना अलग से नज़र आएगा, टूटेगा भी नहीं इवन राइस। तो कोशिश किया करें जब आप बॉइल्ड राइस बनाएँ या किसी भी बिरयानी के लिए राइस बॉयल करें या किसी भी ऐसी चीज़ के लिए जिसमें आप समझते हैं कि बिरयानी को या एग फ्राइड राइस के लिए भी इवन जब हम राइस बॉयल करते हैं, तो थोड़ा-सा सिरका ज़रूर डाला करें, ताकि उसका कलर भी साफ़ हो जाता है और वो चावल बहुत अच्छा बॉयल होता है। साथ में जो चिकन है मेरा, जो मैंने सब चीज़ें डाल के रख दिया था, अब आप देख सकते हो उसका पानी काफ़ी हद तक खुश्क हो गया है और ऑयल ड्रॉप हो रहा है। तो हम इसको अच्छे से भूनेंगे। तब तक इसकी भुनाई करेंगे जब तक ऑयल प्रॉपरली बाहर नहीं आ जाता। और हल्के हाथ से हमेशा खाने को बनाएँ, प्यार से और मोहब्बत से बनाएँ। शायद आप मेरी वीडियोस देखकर कहते हो कि ये प्यार और मोहब्बत की बहुत बात करती है। आप यकीन करें कि खाने से जितनी मोहब्बत आप बनाने में करेंगे ना, उतनी ही जो है इसमें ज़ायका आएगा। और यकीनन खाने को प्यार मोहब्बत से ही बनाना चाहिए। जल्दबाज़ी में तो कोई भी बना लेता है। और मेरा तो ये शौक़ है, इस वजह से शायद मैं खाने पे बहुत तवज्जो देती हूँ। एनी हाउ मेरे राइस बॉयल हो गए थे, मैंने उसका पानी स्ट्रेन कर दिया था और मेरा चिकन का मसाला भी बातों-बातों में रेडी भी हो गया, मैंने आपको दिखाया है। उसमें मैंने थोड़ी-सी ग्रीन चिलीज़ डाल दी थी फ्रेश, ताकि कलर मज़ीद अच्छा लगे। और आप देख सकते हैं मैं मसाला राइस के ऊपर डाल रही हूँ, हाफ़ राइस मैंने देचकी में रहने दिए थे और उसपे मैं मसाला डाल रही हूँ। और मसाले के बाद मैं दूसरी राइस की तह लगाऊंगी और इसके ऊपर फूड कलर डालेंगे। देन हमारी बिरयानी को दम देंगे और बिरयानी रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी जल्दी ये रेडी हो गई है। इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता और आप दोबारा से इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बिल्कुल देसी तरीके से घरेलू टाइप की बिरयानी है और ज़्यादा मसाले भी नहीं हैं इसके अंदर कि आपको ये पसंद ना आए, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसमें मैंने लेमन डाला है काट के थोड़ा-सा ऊपर से, थोड़ा-सा मैं धनिया डालूँगी और फूड कलर अगर आपके पास है तो वो भी डाल सकते हैं। वरना मेरी एक देसी फ्रेंड है, देसी फ्रेंड आप कह सकते हैं कि गाँव से बिलॉन्ग करती हैं। उन्होंने मुझे एक टिप दी थी। वो कहती हैं कि क्योंकि हाइजीनिक नहीं होता फूड कलर, तो मैंने जो है वो इसमें हल्दी डालती हूँ। तो आज मैंने वही ट्राई किया कि मैंने हल्दी को घोल के इसमें हल्दी डाली, फूड कलर नहीं डाला। तो आप भी ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा टिप है ये। और आप देख सकते हैं कि मेरी बिरयानी जो है वो दम आ गई है। मैंने इसको 15 मिनट के लिए दम पे रखा था और ये बिरयानी मैं आपके सामने ओपन कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। इट्स टू यम्मी, देख के ही मुँह में पानी आ रहा है और यकीनन ये मज़ेदार भी है। क्योंकि मैंने बनाई है तो मुझे मालूम है कि इसके अंदर मसाला बहुत अच्छा है। तो आप भी ट्राई करें और होपफुली आपको बहुत पसंद आएगी। ये बहुत ही ज़ायकेदार है, बहुत ही यम्मी है, स्पाइसी भी है थोड़ी-सी और थोड़ी-सी नॉर्मल भी है। तो इसमें तीखापन इतना है कि आप जब खाएँगे तो यकीनन आपको मज़ा आएगा। बस आपसे वंस अगेन एक गुज़ारिश है कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दुआओं में याद रखें, क्योंकि आप सब दोस्तों की दुआएँ ही हैं जो मेरे साथ रहेंगी तो मुझे बहुत खुशी होगी। आने वाले वक्त में मैं मज़ीद वीडियोस के साथ, नई रेसिपीज़ के साथ हाज़िर होंगी। इजाज़त चाहूँगी। इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे। फ़लक किचन में फ़लक की तरफ से अल्लाह हाफ़िज़।